हाय फ्रेंड, वेलकम टू 3S ग्रुप को। तो फ्रेंड मेरे पास एक इन्फिनिक्स नोट 12 फ़ोन आया है जो कस्टमर ने भेजा है मेरे को। ये फ़ोन में स्पीकर का इशू है। तो ये फ़ोन का जो बैक पैनल है ये मैंने पहले ही निकाल लिया है। तो अभी मैं ये जो फ़ोन है ये फ़ोन पे मैं चेक करके दिखाता हूँ इसका जो इशू है ये क्या है इसमें, और इसका सॉल्यूशन कैसे होगा ये भी हम लोग कोशिश करेंगे देखने के। तो पहले मैं इसका जो स्पीकर है ये स्पीकर को चेक कर लेता हूँ। मेरे पास ये जो सनशाइन का मल्टीमीटर है इसमें मैं चेक कर लेता हूँ पहले। यहाँ पे बाजार मोड पे लेके आया मैंने। देखिए अभी ये स्पीकर को एक बार चेक करके देखते हैं। ये देखिए स्पीकर इसका सही है। अभी ये मदरबोर्ड पे एक बार चेक करके देखेंगे यहाँ पे जो स्पीकर का कनेक्शन है वो सही है क्या नहीं है। ठीक है, तो ये यहाँ पे मल्टीमीटर को डायोड मोड पे सेट कर लेते हैं। उसके बाद ये जो रेड वाला प्रोब है इसे ग्राउंड कर देते हैं। अभी यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये जो कंटिन्यूटी है मल्टीमीटर पे ये ले रहा है। ठीक है, यहाँ पे देखिए, और इसमें भी यहाँ पे भी देखिए। तो इसमें ये जो फ़ोन है इसमें हम लोगों का जो स्पीकर का है ये भी सही है, इसमें कोई इशू नहीं है। और ये फ़ोन भी मैं एक बार ऑन करके आप लोगों को दिखाता हूँ। इसमें देखिए देखिए फ़ोन ऑन हुआ है। ठीक है, अभी मैं यहाँ पे कोई भी एक मैंने यहाँ पे पहले नेट कनेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि इसमें सिम नहीं डाला हुआ है। तो यहाँ पे मैं एक बार नेट कनेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट कर लिया। ठीक है, अभी इसमें एक कोई भी एक सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे सॉन्ग प्ले हो रहा है। ठीक है, इसमें स्पीकर भी डाला हुआ है और इसमें साउंड भी फुल दिया हुआ है। देखिए इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, देखिए यहाँ पे सॉन्ग प्ले हुआ है। देखिए इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो ये जो फ़ोन है इसका यही इशू है, इसमें कोई साउंड नहीं आता है। देखिए स्पीकर भी सही है और इसका जो कनेक्शन वो भी सही है। इसका जो ये प्रॉब्लम है ये मैंने टेक्नो का एक फ़ोन में भी ऑब्जर्व किया था। उस टाइम मैंने वीडियो कर नहीं पाया, उसमें कुछ इशू था मेरा। तो अभी मैं ये जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इसका जो ये बैटरी है ये बैटरी को चेंज करके हम लोग एक बार दूसरा कोई बैटरी लगा के देखेंगे। यहाँ पे देखिए ये जो एक टेक्नो का ओरिजिनल बैटरी मेरे पास आया है, जो ये बैटरी का भी कनेक्टर सेम है। तो यही लगा के मैं एक बार चेक करके दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए ये फ़ोन को पहले पावर अप कर लेते हैं। देखिए मैं यहाँ पे बैटरी को रिमूव कर दिया और अभी ये जो नया वाला बैटरी है इसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है, मैंने बैटरी को यहाँ पे डाल दिया। अभी ऑन करके देखते हैं।
इस बार साउंड होता है क्या नहीं, एक बार चेक करके देखते हैं। फिर से यूट्यूब पे जाते हैं। तो फ्रेंड अभी एक बार फिर से यूट्यूब पे जाके देखते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे अभी साउंड आ रहा है, प्रॉपर साउंड आ रहा है, ठीक है। तो ये जो इशू है ये मैंने इसका पहले भी एक सॉल्यूशन किया था ये प्रॉब्लम, तो मुझे पता चला है ये प्रॉब्लम इसलिए होता है। तो अभी ये मैंने सेम उसी तरीके से इसका भी सॉल्यूशन कर दिया, ठीक है। अगर फ्रेंड ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और जो मेरा ये यूट्यूब चैनल है 3S ग्रुप ऑफ को, ये यूट्यूब पे जाके सर्च कर लेना, ठीक है। ये चैनल पे आके ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, आगे और भी इस टाइप का वीडियो देखने को मिलेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो, हैव ए नाइस डे।